अजान भी लवे ते माशाल्लाह तसीर अता फरमान। जाकर कोई बकायदा तालीम का ना नहीं, अकीदे का ना है। अकीदा होवे एक लफज़ पढ़ने वाला भाई मौला दा जाकर ही होंदा। ते साइयां दे जशन विच अल्लाह पाक ने तुहानू ये तौफीक अता फरमाई। साहिबान जशन दे विच शमूलियत वास्ते तशरीफ लियाए हो, उन्हां अगे गुजारिश है कि जनाब जाकर नवाज शाकर साहब मैंबर ते मौजूद ने, ते मेहरबानी करो पंडाल भी तशरीफ लियावो। कुछ शेवां आदाब के खिलाफ बंद। इस्लाम की शमशीर का जौहर है अली, इस्लाम की शमशीर का जौहर है अली, है काबा सदफ जिसका वो गौहर है अली। और जिस बीबी की ताजीम को उठते थे रसूल, अल्लाह करे उस बीबी का शोहर है अली। आज दे जशन दी अगली रौनक जाकर अले बैत जनाब अली नवाज शाकर साहब, वो तुहानू इंशाअल्लाह अपने मखसूस अंदाज मौला अली सरकार दे फजाइल सुनाणगे। नारे तकबीर, नारे रिसालत या रसूलल्लाह, नारे हैदरी। तमाम सादात व मोमिनीन, मौलाने आने अली मुर्तजा और बानी मजलिस, मेरी तरफों बल्कि मैं अपनी तरफों और थोड़ी तरफों सरकारे अबू तालब नो उस दे पुत्र दी मुबारकबाद पेश करते। तो बादशाह अपनी बारगाह च कबूल ते मंजूर फरमावन। कायनात दे मुश्किल कुशा दी आमद दा सदका मालक तमाम मोमिनीन मेरे समेत उन्हां दियां मुश्किलां आसान फरमावन। उस तो अलावा दुआ जाकर जनाब इमरान हैदरी साहब के वास्ते के मालक इन्हां दी तौफीकात अजाफा फरमावन, जिन्हां ने तुहाडी और साडी इबादत का जरिया पैदा किया है। तो जिहड़े मोमिनीन तुसीं थोड़े पर बैठे हो, इत्थे नेड़े नेड़े हो जाओ ताकि पता लग जाए आए जो असीं तुहाडे वास्ते ही आ। तो टाइम जितना मैं दिता गया उस दे अंदर ही कोशिश करने हैं जो बादशाह की हाजिरी हो जाए। जिस जात पाक का अज नजूल है, जिस बादशाह की अज आमद है, ये उस दी शान दियां चार सत्रां कि शहनशाह की आमद है। कुरान का जाए नजूल पाल है, कुरान का जाए नजूल पाल है, सारे जग का असूल पाल है, सारे जग का असूल पाल है। पूरी तवज्जो चाहना जेडे जशन च बैठे ने ए, मेरे अल तवज्जो करनी, तुसी इत्थे आओ मेरा बच्चा मेरे अल सामने। इमरान दा छोटा भाई है, अच्छा चलो बैठो सामने, है तवज्जो मेरे अल। कुरान दा जै नजूल पाला है, ये जेड़ा बोल तो मैं ठेस पंजाबी रहा चोई साहब तुसी नहीं पे बोलते, सिर्फ आवाज सुन रहे हो कि आ रही है या नहीं। इमरान साहब इत्थे आना सामने, बिस्मिल्लाह। मैं चाहना कि एक लफज की समझ आ जाए
ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਇਬਾਦਤ ਵੀ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਉਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਆਮਦ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਚਾਣ ਨਾਲ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਜੀ ਹੈਦਰੀ ਜੀ। ਤੋ ਮੈਂ ਇਬਤਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀਆਂ ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਫਿਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਜੈ ਨਜ਼ੂਲ ਉਪਾਲਾ ਠੇਸ ਪੰਜਾਬੀ, ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਜੈ ਨਜ਼ੂਲ ਉਪਾਲਾ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਦਾ ਅਸੂਲ ਉਪਾਲਾ ਬਈ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮਲੰਗ ਜੇ ਬਈ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਅਲੀ ਪਲੇਂਦਾ ਅਲੀ ਦੇ ਬਾਬੇ ਰਸੂਲ ਉਪਾਲਾ ਹੈਦਰੀ। ਸਲਵਾਤ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਪੜੋ ਅੱਲਾਹੁਮਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਤੋ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਹੈ ਸੁਣਾਉਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਜਸ਼ਨ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਉਣਾ, ਅਤੇ ਜਸ਼ਨ ਤੁਸਾਂ ਮਨਾਉਣਾ ਹੈ। ਇਹ ਈਦ ਏ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਖੁਸ਼ੀ ਗਮ ਜ਼ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਸਿਰ ਸੱਟ ਕੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਜੀ। ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਤੋ ਇੱਕ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਉੱਚੇ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ, ਅੱਲਾਹੁਮਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦੇ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਬੰਦਾ ਇੱਥੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਵੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਅੱਗੋਂ ਚੁੱਪ ਕੀਤਾ ਰਹੇ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਅੱਛੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਜੀ? ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹਾ ਇਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਕਰਮ ਹੈ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਨਸੀਬ ਵਿੱਚ ਮੁਕੱਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਪਾਕ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਤੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਦੇਖਣਾ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਉਣ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਬੋਲੋ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ, ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ, ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ, ਹੁਸੈਨੀਅਤ, ਹੁਸੈਨੀਅਤ, ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ, ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ, ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ 'ਤੇ ਲਾਹਨਤ, ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ 'ਤੇ ਲਾਹਨਤ। ਸਲਵਾਤ ਉੱਚੇ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਪੜੋ, ਅੱਲਾਹੁਮਾ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سونی صلوات اللہ والصلاة والسلام على وصيه ووزيره وخليفته ووارث علمه
الحرمین واللہرین امیر المومنین نارا حیدری ہر ایک کعباؤں میں ولادت نہیں ہوتی بندے اپنے جھوٹے پیران دی بڑی تعریف کر دے ساڑھے پیر کاندھے ٹھوڑ دے دے حیدری جڑے جشن وچ بیٹھے ہو تے اسی اس پیر نو منیا جڑا حق دا امام ہے تجیج کائنات چل رہی تو او اپنے جھوٹے پیران دی اتنی تعریف کر دے تے ساڈے مومن ہن سچیاں دا ذکر سن کے تے نہیں بے بول دے ہاں جی تے بولنا چاہیے اے ایک دسن ہاں جا کو اپنا ایسا پیر وڈا وڈیرا جیڑا کو مسیت وچ ہی آیا ہوئے تھے ہاں جی جی تو جس ذات پاک دا جس شہنشاہ دا جس مشکل کو شاد آج اسی جشن منا رہے ہیں چار سترہ جناب دی نظر کرنا چاہنا دیکھنا چاہنا کیڑا کیڑا بندہ جشن چ بیٹھا ہے تو عرض کر رہے ہیں ہر ایک کی کعباؤں میں ولادت نہیں ہوتی نبیوں کو بھی حاصل یہ سعادت نہیں ہوتی بولو اے عام بندہ نہیں نبیوں کو بھی حاصل یہ سعادت نہیں ہوتی پوری توجہ اگلیاں دو سطراں تے ہر ایک کی کعباؤں میں ولادت نہیں ہوتی نبیوں کو بھی حاصل یہ سعادت نہیں ہوتی قبلہ عرض کریا دوست نہ رکھنا کبھی علی کے دشمن کو اس جرم میں مجرم کی ضمانت نہیں ہوتی سارے بولو دے کیونکہ میرے واجب الاحترام دو ہستیاں تشریف فرمانے تو علی نال جیندہ رجوع چنگا کوئی نہیں علی نال جیندہ رجوع چنگا کوئی نہیں اس بندے دا اصل وچ لو چنگا کوئی نہیں جو نام علی سن کے منہ چا وٹاوے او بندہ غلطے یا پیو چنگا کوئی نہیں تے نعرہ انج مارو بندیاں نو پتہ لگے جو جشن پہ آؤں دے ہیں جی تاکہ زور دا اللہ اکبر یا رسول اللہ یا بے شمار مولا تم بے شمار حیدری آئی جشن ہے یہ جشن ہے تو آڈی محبت انہوں دیکھ کے تاکہ بکھو جتنا نعرہ بسم اللہ جتنا نعرہ لینے جنہی واری نا چاہنے قرآن دا سواب ہوند ہے تو سواب لینا چاہی دا یا نہیں لینا چاہی دا ہے جی تجڑے بندے شبینہ پڑھ دینے نا انہ دی بھی فیسوں تری تری زارے ہیں ایک قبران تے بے کی جی تو آ دینے جی قرآن ختم کی تے تسی ایسے خوش نصیب ہو جنہ نو نا چاہنا قرآن دا سواب ہے تے لبو خوش ہو کے بو یار کیوں ہیں جی بیٹھے ہو کی خیال ہے ای آئی لی مولا تو انہوں زندگی دوے کسی کے سامنے قبلہ جواب ہوتا ہے کسی کے سامنے قبلہ جواب ہوتا ہے علی کے ماننے والا نواب ہوتا ہے سارے بولو نا جی بسم اللہ علی کے ماننے والا نواب ہوتا ہے عرض کریں علی کے نام سے مومن کا دل مچلتا ہے حرام زادے
चेहरा खराब हैदरी इंजनी दोवे हाथ बुलंद करके कुल्ले ईमान नारा हैदरी जेडे मेरा दिल चाहता चार सत्रह सुना के ते एक रुबाई तो मैं अपने वाजिब उल एहतराम नूं टाइम देवां ये साडे बहुतरम ने इन्हां दा साया क्योंकि इन्हां तो बगैर असी काफ़ी अधूरे हाँ क्योंकि साडे नमाज इन्हां पढ़ानी नमाज साडे बच्चों नूं दसनी इन्हां ने साडे जनाजे इन्हां ने पढ़ाने ठीक है ना तो ये साढ़े वास्ते बहुत ही बहुत रब ने आलम आलम होंगे ठीक है ना जी तो उन्होंने इतराम करना चाहिए और करिया भी करो सलवात उच्ची आवाज ना पढ़ो तो मैं वेखा जशन कर रहे जशन अली की तकरीब में आने वालों बोलना तुस मैं मुर्शद तुम्हारी नजर चार सत्रह जश्न अली की तकरीब में आने वालों दुआ दे रहा और मैं देख रहा कि दुआ लै के जेड़ा बंदा बोलता जेड़ा बंदा कोई तोहफा पेश करता है ना तो फिर अगले बंदे शुक्रिया अदा भी करते हैं ना जी तो मैं सारिया नू मिल के अपनी तरफों बादशाह दी आमद दी खुशी दे विच जेड़े जेड़े तुसी आए बैठे हो जश्न अली की तकरीब में आने वालों तुम पे राजी हो खुदा खुशियां मनाने वालों तुम पे राजी हो खुदा खुशियां मनाने वालों वजद में झूम के सलवात सनाने वालों बज़्म में खुश रंग को नारों से सजाने वालों नारा हैदरी वजद में झूम के सलवा सुनाने वालों बज़्म में खुश रंग को नारों से सजाने वालों दिल से यूं नारा हैदरी की सदाएं निकले सरवरे दीन के दिल से भी दुआएं निकले सुच्चा बोलो सारे इधर नहीं बोल रहे इधरू आवाज काटे दोवे हाथ बुलंद करके कुल्ले मां नारा हैदरी दिल से यू नारा हैदर की सदाएं निकले सरवरे दीन के दिल से भी दुआएं निकले गूंज उठे ये फिजा नारा लगाओ ऐसे गूंज उठे ये फिजा नारा लगाओ ऐसे जश्न में जश्न का माहौल बनाओ ऐसे कैसे ना मौला का जमाने को सनाओ ऐसे अपने बेगाने को एक पल में जगाओ ऐसे सुन के जल जाए कोई शख्स या दिल शाद रहे जश्न अली का मंजर तो इसे याद रहे हैदरी बोलो बोलो सही लाल कलंदर बासी मैं कसीदा सुनाना सी तुहाडा सिर्फ टाइम वास्ते ते नहीं ठीक है हो गया ते मैं जिन्ना टाइम दिता क्योंकि मेरी अपनी जिंदगी जिनी गुजरी है ना जी मैं इसे दे अंदर ही गुजारी अच्छा चलो सलवात पढ़ो जी बुलंदा आवाज क्योंकि पंद्रह मिनट हो गए ने नहीं कोई मसला नहीं है मैंने जो साडा सारी जिंदगी पढ़ते हैं ना जी भी तो पढ़द ही रहना तो इस तरह ही जिंदगी साड़ी खत्म हो जाए क्योंकि ये डर है चबा ना जाए कलेजा नकाल कर शाह जी सिर चाहे डर है चबा ना जाए कलेजा नकाल कर फिरते हैं तेरे शहर में हिंदा मजाज लो आओ जी जाकर साहब ही तशरीफ लाए ते हूँ सानू मकसद है कि कई पढ़ने की जरूरत को नहीं रह गई कसीदिया की मशीन आ गई नहीं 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 नहीं
जी पढ़ने हैं, 5 मिनट और पढ़ लेने हैं जी। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, मालक इन्हां नूं जिंदगियां देवन। ते असी लो होर 2 सत्रा ताकि नारा इंज लगे जिंदगियां देन। सुनकर कुरान हुसैन से नेजे की डोक पर, शाह साहब सुनकर कुरान हुसैन से नेजे की नोक पर अल्लाह को लुत्फ आ गया अपने कलाम का। मालक तुहानू जिंदगियां देवन। तो कसीदा मेरी सलाह है कि मैं तुहानू जिस बादशाह दी असी रईयत हाँ उस दे 2 शेर ते उन्हां दे सुनावां। तौहीद की कुर्बत में मसीह सीख रहा है, तौहीद की कुर्बत में मसीह सीख रहा है, गरचे वो गाजी है अभी सीख रहा है, गरचे वो गाजी है अभी सीख रहा है। महदी की इमामत में पढ़ी जाएगी नमाज, ईसा कई सदियों से यही सीख रहा है। एक सलवात पढ़ो बुलंद आवाज देना तो मैं जनाब दो। सलवात दा पढ़ना बहुत बड़ी इबादत है। एक दफा बुलंद आवाज ना सलवात पढ़ो। एक सीधा साढ़े इलाके दी बहुत प्यारी शख्सियत, बहुत प्यारे शायर आए, सैयद ज़ुल्करनैन हैदर शेराज़ी साहब, ये उन्होंने कलम का लिखे होया इमाम ज़माना अलैहि सलाम दी शान। जदू बादशाह का ज़हूर होना है तो क्या हो सी जी, तो बादशाह दी आमद विच ते ए जिहड़े असी बलंग 24 घंटे हली हली करदे हां जी, ते दुआ सारी करो बादशाह दा ए जिहड़ा माहौल वक्त हुण गुजर रहा है, जिस आजाब दे विच असी गुजर रहे हां, कि मौला बादशाह दी आमद दा वास्ता ही साडे आखरी वारस का जल्द ज़हूर फरमा, ताकि हक हक हो जाए तो बातल बातल हो जाए। है जी, तो बादशाह दे आवन नाल उन्हां दा ना इस वास्ते चाहिए कि बहुत प्यारा लिखते हैं, ये अजर और सवाब इसका जितना नारियां दा सलवात दा दुरूद पाक दा ये उन्हां दे दर्जात विच चला जाए, उन्हां दी बुलंदी दर्जात वास्ते सलवात उच्चे आवाज नाल पढ़ो। अल्लाहुम्मा मैं कसीदा कदियां कदी नहीं पढ़िया, ठीक है, ते सोजी मेरे नाल है सन, हुण सोजियां ने मैनूं ही जवाब दिते है, ते सोजी रख लां दे, लेकिन यह पहली बारी मैं इत्थे तुहानूं कल्लिया सुनाउण लगा वां कसीदा। तो साड़ी कमिटमेंट होंदी सी सोजियां नाल, कसीदा उदों पढ़ना होंदा सी ते मुसाहिब मैं पढ़ना होंदा सी, ठीक है जी। तो ये क्योंकि मिंबर सच्चा दे ना, तो सच्ची गल करनी चाहिए, झूठे ते तो बेशुमार है ना सुबह शाम जी। तो सलवात इंज पढ़ो जो मैं कसीदा शुरू कर लवां। अल्लाहुम्मा हो जाहिर जो इस जहां में मेरा इमाम होगा, जाहिर जो इस जहां में मेरा इमाम होगा, जाहिर जो
इस जहां में मेरा इमाम होगा, जारी लबों पे मेरे, जारी लबों पे मेरे मौला का नाम होगा जाहिर। जदा बादशाह दा ज़हूर सी, ये चन्न सूरज इन्हां दी जितनी रोशनी है बिल्कुल खत्म हो जाएगी, ये बतूल दे पुत्र दी रोशनी पूरी कायनात विच फैल जाएगी। ठीक है, जदा सरकार दा ज़हूर सी हो सी क्या, मैं शेर पेश करना चाहना, नसर नहीं करना चाहता, पूरी तवज्जो चाहना, लफज इसे काबिल होण दे के तुसी खुद इदी नसर भी शेर दी भी तुहानू समझ आ सी। तवज्जो चाहना किवें भाई, आदबियां छट जाएंगे अंधेरे, सरकार दी आमद नाल छट जाएंगे अंधेरे, उस नूर की जिया से आएगा जब वो गोहर, मिसदा के नमासे होंगे ना चांद सूरज, ऐलान आम होगा, होंगे ना चांद सूरज, ऐलान आम होगा, रूए इमाम रोशन बालाए बाम होगा जाहिर। बस आखरी शेर, इस शेर दे विच जनाबे फातिमा बिनते असद वालदा दा और फातिमा जनाबे फातिमा तो जाखरा दा, यानी दो दफा ना आया फातिमा दा, और देख रहे कि उन्होंने कैसे जोड़ के आसिया ये दोवे फातिमा नू पेश कीता है कि हर बंदे दा, मैं चाहना कि हर बंदे दे दिल चो दुआ जरूर निकलेगी। तवज्जो करिया, शेर पेश करना चाहना, मौला अली अलैहिस्सलाम कितनी इज्जत व अजमत मालिक, आदा पिया मेरे अली ने देखो कैसे नसीब पाए, दुनिया में भी जो आए घर में खुदा के आए, आगाज है इमामत अजमत की इंतहा है, आगाज है इमामत अजमत की इंतहा है, जो जा भी फातिमा है और माँ भी फातिमा है जाहिर। सलवात उच्चे आवाज नाल पढ़ो, सलवात का पढ़ना बहुत बड़ी इबादत है, उच्ची आवाज नाल सलवात पढ़ो। नारा हैदरी, बोलो बोलो सही लाल कलंदर, मुस्तफा या अली।